क्या दोस्तों आप जानते हैं भारत में दुनिया का चौथा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है। लेकिन दोस्तों आज हम बात करेंगे भारत के सबसे खूबसूरत रेलवे स्टेशन के बारे में। तो आइए जानते हैं। दोस्तों ये है दूधसागर रेलवे स्टेशन जो कि गोवा राज्य में पड़ता है। यह एक छोटा सा स्टेशन है जो दूधसागर जलप्रपात की सेवा करता है। काठगोदाम रेलवे स्टेशन यह नैनीताल का सबसे खूबसूरत रेलवे स्टेशन होने के साथ साथ हिमालय के पर्वतीय क्षेत्रों का प्रमुख टर्मिनल है। चारबाग रेलवे स्टेशन जो कि बहुत खूबसूरत रेलवे स्टेशन है। इसके स्थापत्य कला में राजधानी भवन निर्माण की खूबसूरत शैली देखी जा सकती है। छत्रपति शिवाजी टर्मिनल मुंबई, इस खूबसूरत बिल्डिंग को डिजाइन वास्तुकार क्लाउड बाटली ने तैयार किया था। दोस्तों ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।